भाटी जी दूर रखो प्लीज, वो खींच लेगा अंदर, वो खींच लेगा अंदर, दूर रखो। ओके आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इधर आ जाओ। उतार ले फटाफट। एल्टीट्यूड ड्रॉप नहीं हो रहा जल्दी से ना, थर्मल से ऊपर जा रहा है। देखना, ध्यान रखना। भैया इधर व्हील लगा हुआ है, व्हील निकल गई सर। अरे नितिन, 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 इसकी कैनोपी स्क्रूज कहाँ है? ऑटो लैंडिंग हो गई। थैंक यू थैंक यू थैंक यू सर। वापस लें, थोड़ा फ्यूल आधा ही टैंक। अब देखो अब माइलेज भी ठीक दे रहा है। माइलेज भी ठीक दे रहा है।
आधी टंकी खाली हुई है। हाँ जी, अब स्वाद लें, आप पापा से पूछें, मुझसे ना पूछें। वो कैमरा है आपका? हाँ जी।